Hello guys, good morning. Welcome to moksha and Durvish vlogs. कैसे हैं आप सब? आप सबको मेरी नमस्ते, जय श्री राम। तो गाइस हम जा रहे हैं स्कूल। थर्ड क्लास में, मैं थर्ड क्लास में और ये PP3। गाइस मेरी ना न्यू क्लास बनी है और मेरी बहन की भी न्यू क्लास बनी है। हम स्कूल जा रहे हैं, वो भी अपनी सखी के साथ। आपको तो पता ही है ना सखी कौन है, बोल मत जाना नाम। मैं स्कूल से आ चुकी हूँ। ये देखो मेरी बहन आ चुकी है। हाँ, ये देखो आज मैंने इस घर में पहली बार शॉर्ट्स पहने हैं। देखो कैसे लग रही हूँ, प्लीज बताइएगा। आप सब्सक्राइब ना नहीं करते हो गाइस। हमने अपना लंच कर लिया है, तो आज बना था लंच में ब्राउन चावल। हाँ, सबको ऐसा लग रहा होगा कि मेरा भाई लैपटॉप में काम कर रहा है, पर नहीं, ये तो लैपटॉप में यूट्यूब देख रहा है। हाँ, दुर्वी। और गाइस मेरी बहन टीवी देख रही है। हाँ, ये देखो, ये नहीं कि सिर्फ मैं ही देख रहा हूँ। पर इसने हमारे साथ प्रैंक कर दिया। हाँ, हमें तो लग रहा था कि ये लैपटॉप में काम कर रहा है, पर नहीं, ये तो यूट्यूब देख। कल है मेरी छुट्टी और कल सैटरडे है। हाँ, मैंने बहुत सैटरडे को हमारी छुट्टी होती है। गाइस मेरी नहीं होती, पर मेरी मैम ने बताया कि छुट्टी है। गाइस मैं स्कूल से आके बहुत ही थक गई थी, तो अब हम थोड़ी देर कर रहे हैं रेस्ट। हम थोड़ी देर सो रहे हैं। गाइस अब सो के उठ चुके हैं। देखो मेरी आँख कैसे हो रही है। मैंने क्या देखा, यहाँ पे बारिश आ रही है। आपको पता नहीं चल रही होगी, पर आ रही है बारिश। गाइस ये देखो, बिजली भी चमक रही है बहुत सारी। अब देखो अभी बिजली चमकी। ये देखो गाइस, कल मेरी छुट्टी। हाँ गाइस कल हम दोनों की है छुट्टी। कल को की सैटरडे है। हाँ, और सैटरडे को हमारी छुट्टी भी होती है। हाँ, तो गाइस हमने सोचा कि आज तो जल्दी सोना भी नहीं है, तो हाँ, हमने सोचा कि हम खेले। हाँ गाइस ये देखो बैट बॉल। मैं बैटिंग करूंगा, मेरी बॉल करेगी, दीदी बॉल करेगी। जाना मत बोल। जब हम कर रहे थे ना, आज बारिश हो रही थी ना, तो हमारा मन कर रहा था कि आज अंगे खाएं। तो आज हम बना रहे हैं अंगे। ये देखो अंगे, यम्मी यम्मी अंगे। बहुत अच्छे लग रहे हैं। साथ में देखो चटनी, टमाटो वाली चटनी। स्वादिष्ट। अब हम कर रहे हैं डिनर। देखो अंगा और टमाटो। थोड़ा खा रही हूँ। आप भी आइए और खाइए। आपको भी मन कर रहा होगा ना, तो अपने घर पे खाइए। हाँ, और मुझे भी बुलाइए। हाँ खाइए।
गाइस हमारा डिनर हो चुका है, हम सोएंगे। मैंने ना तो अपना वैसी बैग निकाला है, देखो डॉल वाला। कैसा लग रहा है, कितना अच्छा लग रहा है ना, कैसा लग रहा है प्लीज कमेंट बताइएगा। ऐसा और सुनाओ गाइस, आपसे ना मैंने कभी भी बात ही नहीं की। और सुनाओ, कमेंट में लिख के भेजना कि आप कैसे हो। अच्छे से ब्लॉग में तब तक के लिए सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करिएगा। आप सभी बिल्कुल नहीं कर रहे हो। हम आपके साथ हैं, बिल्कुल साथ। क्यों नहीं करते हो? प्लीज करना। आप सबको मेरा नमस्ते, जय श्री राम, बाय।